मैं इस घर की नौकरानी की बेटी हूँ, यहाँ काम करती हूँ। ना जाने क्यों मैं बदहवास थी। मेरी बात सुनकर उसने अपना बैग एक तरफ रख दिया और सामने सोफे पर बैठ गया और अपने पांव सामने रखे टेबल पर रख दिए और मुझे अपने पास इशारे से बुलाने लगे और कहा, अय लड़की, आओ मेरे जूते उतारो। यह सुनकर मुझे हैरानी हुई थी। मैं एक नौकरानी की बेटी तो थी, लेकिन मैंने ऐसा काम कभी नहीं किया था और ना ही मैं ये काम कर सकती थी। मैंने उन्हें साफ साफ मना कर दिया कि मैं ऐसा काम नहीं करती। मेरी बात सुनकर वह मुझसे कहने लगे, अच्छा, माँ के कमरे में ताका झाकी करती हो और काम नहीं करती हो। अगर मैंने तुम्हारी हरकत अपनी माँ को बता दी तो वह तुम्हें अभी के अभी नौकरी से निकाल देगी। यह सुनकर मेरे होश उड़ गए। मैंने कहा, आप ऐसा कुछ मत कहना, मेरी मम्मी मुझे मारेगी। मेरी बात सुनकर वह मुझसे कुछ नहीं बोला, बस अपने पैरों में पहने हुए जूते की तरफ इशारा करने लगा। मैं बेबसी से उसके पास पहुंची। वो 17-18 साल का लड़का था। शक्ल भी उसकी मालकिन से मिलती थी, लेकिन था बहुत घमंडी किस्म का। मैं उसके पास रखे टेबल पर बैठ गई और उसके जूते उतारने लगी और उसके जूते उतारकर एक तरफ रख दिए। फिर उसने मुझसे एक गिलास पानी मांगा। मैं किचन में आ गई। सबसे पहले मैंने अच्छे तरह से हाथ धोए, फिर उस लड़के को पानी दिया। इतने में कमरे का दरवाज़ा खुल गया। मालकिन अपने बेटे को देखकर बहुत खुश हुई। वह हॉस्टल में रहकर पढ़ाई कर रहा था और अपने घर पर कुछ दिनों के लिए छुट्टी बिताने आया था। जब मैंने अपनी माँ को देखा तो वो पसीने से पूरी तरह भीगी हुई थी। वो लड़का शायद मेरी माँ को जानता था। मेरी माँ को देखकर वह नमस्ते करने लगा। मेरी माँ ने नमस्ते का जवाब दिया और फिर मम्मी ने वापसी के लिए इजाज़त मांगी और फिर मुझे अपने साथ लेकर उस बंगले से बाहर आ गई। अगले दिन जब फिर से मम्मी के साथ काम पर गई तो वह लड़का नाश्ता कर रहा था। मेरी माँ मालकिन के कमरे में चली गई और अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं यह देखकर हैरान थी कि आखिर मेरी माँ मालकिन के साथ बंद कमरे में क्या करती थी। खैर, मेरी मम्मी ने मुझे काम बता दिया और ख़ुद मालकिन के कमरे में चली गई और मैं घर की साफ़ सफाई करने लगी। वह लड़का एकटक मुझे ही देखे जा रहा था। मैंने भी अपनी खूबसूरती अपनी माँ की तरह ही पाई थी और वह लड़का मेरी खूबसूरती पर फिदा हो गया था। उसने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगा,